हेलो मिस्टर धीरेन्द्र जी, आपका फोन की घंटी बज रहा है। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर धीरेन्द्र जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है।